इसको साफ कर लेना। आवाज़ थोड़ी जो कम आ गई है आपकी, ताकि इसके अंदर शॉर्टिंग है वो ख़त्म हो जाए। और ये जो पिन है ना, पिन ये वाली, इसको आप थोड़ी सी ऊपर के साइड कर लेना चक्के से। तो ध्यान रखिए ये टूट ना जाए, अगर ये टूट गया तो फिर आपको जंपर लगाना पड़ेगा। ठीक है ना। ये जो यहाँ पे ऐसा कर दिया हमने, यहाँ पे ये स्पीकर का वो पॉइंट कनेक्ट हो जाएगा। ठीक है, ये इसकी वजह से हो सकता है कि लूज़ हो रहा हो।
क्लीन हो गया। ऊपर वाला तो ठीक है ना इसका स्पीकर इसमें का मोबाइल आ गया ये जियो की सिम का रिचार्ज कर दोगे? रिचार्ज नहीं। नहीं